It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. Yes, good evening to all of you. Good evening to all of you. Everyone, please confirm that am I audible, am I visible clearly to all of you. Audio, video clear hai, sabhi log confirm kar dena. Audio, video is clear to everyone. वेरी गुड. तो लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन. और आज हम लोग बात करने वाले, टुडे वी विल डिस्कस वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. और एयरपोर्ट इंजीनियरिंग का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, दैट इज रिलेटेड टू द रनवे. तो
तो आज हम लोग रनवे की बात करेंगे. वी विल स्टार्ट विद द बेसिक्स और साथ साथ इसका कंसेप्ट एंड न्यूमेरिकल पार्ट वी विल डिस्कस. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सब लोग ध्यान से समझने वाले इस बात को. तो लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन. तो बिफोर स्टार्टिंग द क्लास लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ फॉर दोज हु आर न्यू टू दिस क्लास और वॉचिंग दिस क्लास फर्स्ट टाइम. तो आई एम क्षितिज सचान. आई हैव कंप्लीटेड माई एमटेक इन स्ट्रक्चर्स क्वालिफाइड गेट 5 times विद गुड रैंक. I have also qualified various state engineering services exam, AE exam of various states, assistant engineer exam. My teaching experience in the field of GATE and ESE is more than 5 years. I am having 3 years research experience too. Aur subject jo main deal karne wala hu, I will deal with the transportation engineering, surveying, RCC and CPM. So these are my subjects that I will cover for the exam GATE, ESE. और जो भी आपके स्टेट्स के एग्जाम होने वाले एई और जेई एग्जाम, फॉर दैट द डिस्कशन इज गोइंग टू बी यूजफुल फॉर ऑल ऑफ यू. दिस इज माय रेफरल कोड, दैट इज KKS10. तो आप सभी को पता है व्हाट इज द यूटिलिटी ऑफ दिस कोड. तो विद द हेल्प ऑफ दिस कोड यू ऑल कैन एक्टिवेट योर फ्री प्लान. तो अगर अब तक आपने अनअकैडमी के फ्री प्लान को एक्टिवेट नहीं किया है, आप सभी अनअकैडमी के फ्री प्लान को एक्टिवेट कर सकते हैं जस्ट बाई यूजिंग दिस कोड. तो फर्स्ट डाउनलोड द अनअकैडमी ऐप एंड यूज दिस कोड टू एक्टिवेट योर फ्री प्लान. और फ्री प्लान को एक्टिवेट करने के बाद यू विल एबल टू अटेंड ऑल द स्पेशल क्लासेस बाई ऑल एजुकेटर्स. तो सभी एजुकेटर्स की स्पेशल क्लासेस को आप अटेंड कर सकते हैं, क्विजेज और लाइव टेस्ट सीरीज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं एंड यू कैन रजिस्टर्ड योर सेल्फ फॉर द अनअकैडमी कॉम्बैक. तो अनअकैडमी कॉम्बैक इज द फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट वेयर टॉप 100 स्टूडेंट विल गेट द स्कॉलरशिप. और ये टेस्ट वीकली हो रहे हैं एवरी संडे. तो आप इन सभी टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं जस्ट बाय एक्टिवेटिंग योर फ्री प्लान यूजिंग दिस कोड दैट इज KKS10. एंड इफ यू वांट टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन विद अनअकैडमी इन अ सिस्टमैटिक वे इन ऑर्गेनाइज्ड वे फॉर गेट एंड ESE, तो यू कैन प्लान योर सब्सक्रिप्शन. टू टाइप्स ऑफ सब्सक्रिप्शन आर अवेलेबल, वन इज प्लस एंड सेकेंड इज आइकोनिक. इन द केस ऑफ प्लस वॉट यू विल गेट, तो लाइव क्लासेज विल प्रोवाइडेड टू यू, क्रैश कोर्सेज यू विल गेट, weekly test will there, doubt solving sessions every fourth class on the plus platform will be related to your doubts, jahan par aap apne doubts ka discussion kar sakte hain with your educator. Subject we are going to cover that will be bilingual English and Hindi, there will be no language barrier. Jis bhi language mein comfortable you can start your discussion in that particular language. Rank improvement batches you will get, regular batches you will get for GATE and ESE. तो गेट और ESE के रेगुलर बैचेस को भी आप एक्सेस कर सकते हैं. तो दीज आर द फीचर्स ऑफ द प्लस सब्सक्रिप्शन. वन मोर ऑप्शन इज अवेलेबल, दैट इज आइकोनिक. इन द केस ऑफ आइकोनिक व्हाट यू विल गेट, तो व्हाट एवर फीचर्स आई हैव एक्सप्लेन्ड फॉर द प्लस दे आर ऑलरेडी इंक्लूडेड इन द केस ऑफ आइकोनिक. इन एडिशनल टू प्लस फीचर्स यू विल गेट, स्टडी प्लानर विल देयर, पर्सनल कोच पर्सनल मेंटर विल प्रोवाइडेड टू यू, स्टडी मटेरियल विल ऑल्सो प्रोवाइडेड टू यू इन द केस ऑफ आइकोनिक, स्टडी बूस्टर सेशंस यू विल गेट और पर्सनलाइज्ड टेस्ट एनालिसिस विल ऑल्सो प्रोवाइडेड टू यू इन द केस ऑफ आइकोनिक. तो ये फीचर्स हैं प्लस एंड आइकोनिक सब्सक्रिप्शन के, यू कैन प्लान एज पर योर नीड. दिस इज द डिटेल ऑफ द AE बैच. तो ये बैच आपका स्टार्ट हो चुका है प्लस पे, पर अभी मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ कंसेप्ट ऑफ सर्वेइंग. तो आप सभी इस बैच के साथ अपनी AE असिस्टेंट इंजीनियर एग्जाम, तो इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर स्टेट AE एग्जाम यू ऑल कैन ज्वाइन दिस बैच. और ये बैच स्टार्ट हो चुका आपका 21 अप्रैल से. सिमिलरली इफ यू आर टारगेटिंग फॉर द गेट 2022 और अगर गेट 2023 के लिए आप टारगेट कर रहे हैं तो यू ऑल कैन ज्वाइन दिस बैच. ये बैच आपका स्टार्ट हुआ 5 मई से. तो जस्ट कंप्लीट योर सब्सक्रिप्शन प्रोसेस यूजिंग दिस कोड एंड अवेल 10% ऑफ ऑन योर सब्सक्रिप्शन कॉस्ट. तो इस कोड को यूज करके आप सभी सब्सक्रिप्शन प्रोसेस को कंप्लीट करके इन बैचेस के साथ अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं. दिस इज द बैच फॉर इंग्लिश स्टूडेंट एंड दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट डिटेल फॉर ऑल ऑफ यू, दैट इज द फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट. और ये फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट में टॉप 100 स्टूडेंट विल गेट, एज यू कैन सी टॉप 100 स्टूडेंट विल गेट द स्कॉलरशिप बेस्ड ऑन दियर रैंकिंग. तो टॉप 3 स्टूडेंट विल गेट 100% स्कॉलरशिप, 75%, 50% एंड 25%. तो आप सभी इन स्कॉलरशिप टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट. तो जस्ट डाउनलोड द अनअकैडमी ऐप एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस फीचर्स. तो एवरी संडे वीकली कॉम्पिटिशन विल देयर, 60 मिनट ड्यूरेशन का ये टेस्ट होने वाला है. गेट लेवल क्वेश्चंस यू विल गेट,
लाइव टेस्ट में आप पार्टिसिपेट करने वाले ऑल इंडिया लाइव लीडर बोर्ड यू विल गेट एंड आफ्टर द टेस्ट डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन विल आल्सो प्रोवाइडेड टू यू। तो नेक्स्ट संडे जो अगला संडे आने वाला 9th of May एट 11 AM देयर विल बी फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट। तो आप सभी ऐप को डाउनलोड कर लें अनअकैडमी ऐप को एंड विद द हेल्प ऑफ दिस कोड दैट इज KKS10 एक्टिवेट योर फ्री प्लान और रजिस्टर्ड करो सभी लोग रजिस्टर्ड करो अनअकैडमी कॉम्बैक के लिए। तो आई होप यू ऑल आर रेडी फॉर द नेक्स्ट कॉम्बैक। आप सभी नेक्स्ट कॉम्बैक के लिए प्रिपेयर्ड हैं रेडी हैं यस और नो कंफर्म इन द चैट बॉक्स एंड दिस इज माय प्रोफाइल तो यू कैन फॉलो दिस प्रोफाइल टू गेट रेगुलर अपडेट्स अबाउट ऑल माय अपकमिंग स्पेशल क्लासेस। तो कल की क्लास की अगर बात करें तो सैटरडे जो कल सैटरडे आने वाला है 8th of May तो वी विल हैव द डिस्कशन फॉर द क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन विल देयर फॉर DFCCIL। तो DFCCIL एग्जाम के लिए कल आपकी क्लासेस होने वाली है। तो कल हम लोग RCC के क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे प्रैक्टिस करेंगे ट्रांसपोर्ट इंजीनियरिंग ट्रांसपोर्टेशन की बात करेंगे एंड वी विल ऑल्सो टॉक अबाउट द सर्वेइंग। तो इन सभी क्लासेस को आप अटेंड कर सकते हैं ऑल दीज क्लासेस आर द फ्री क्लासेस। तो इन सभी फ्री क्लासेस को आप इस प्रोफाइल पे जाके अटेंड कर सकते हैं। फर्स्ट क्लास वी विल हैव ऑफ द RCC एट 12:30 PM। तो उस क्लास का लिंक मैंने आपको चैट बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। द लिंक ऑफ दैट क्लास लिंक ऑफ द RCC क्लास इज प्रोवाइडेड टू यू इन द चैट बॉक्स। तो everyone क्लिक ऑन दैट लिंक एंड गेट नोटिफाई मी पे क्लिक करेंगे आप लोग और कल सभी आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। तो रिवाइज योर कंसेप्ट ऑफ द सर्वेइंग ट्रांसपोर्टेशन एंड RCC इनके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले कल की क्लास में ठीक है। तो यू ऑल कैन ज्वाइन दिस फ्री क्लासेस। तो लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन और आज जो हम लोग बात करने वाले हैं टुडे वी विल टॉक अबाउट द रनवे। तो देखो भाई रनवे की बात करेंगे तो रनवे का काम क्या होता है भाई व्हाट इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द रनवे व्हाई वी आर प्रोवाइडिंग द रनवे। बिल्कुल पढ़ाएंगे बेटा अभी प्लस पे सर्वेइंग का कोर्स चल रहा है तो सर्वेइंग कंप्लीट करने के बाद वी विल स्टार्ट विद द न्यू कोर्स। तो आई विल शेयर द डिटेल। वेरी गुड बेटा कीप रिवाइजिंग योर कंसेप्ट। अगर आपने सब्जेक्ट को कंप्लीट कर लिया है कीप रिवाइजिंग योर कंसेप्ट कीप प्रैक्टिसिंग द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते रहिए। यस तो फॉर टेक ऑफ एंड लैंडिंग देयर विल बी अ रिक्वायरमेंट। तो उसके लिए आप क्या प्रोवाइड कर रहे हैं वी आर प्रोवाइडिंग द रनवे द मेन एज पर अवर सिलेबस जो हमारा मेन डिस्कशन रहने वाला हाउ वी कैन कैलकुलेट द लेंथ रिक्वायर्ड। रनवे की कितनी लेंथ प्रोवाइड करें ये आपको कैलकुलेट करना है और इसका पूरा जो सिस्टम है क्या अप्रोच फॉलो करनी है वॉट आर द गाइडलाइंस रिलेटेड टू द करेक्शन ऑल दिस पॉइंट्स। और यस फ्रॉम दिस टॉपिक यू कैन एक्सपेक्ट अ 2 mark प्रॉब्लम। तो 2 नंबर का सवाल आपको मिल सकता है गेट 2022 में। तो यू कैन एक्सपेक्ट 2 mark प्रॉब्लम फ्रॉम द रनवे टॉपिक फ्रॉम द एयरपोर्ट टॉपिक। तो बेसिकली द मेन कंसर्न इज व्हाट शुड बी द ओरिएंटेशन ऑफ द रनवे। इस रनवे का ओरिएंटेशन क्या रखा जाए। तो ओरिएंटेशन को समझने के लिए हमें कुछ बातें करनी पड़ेंगी। तो वी विल डिस्कस अबाउट द विंड क्रॉस विंड we will discuss about the wind coverage we will discuss about the calm period and we will discuss about the wind rose diagram। to jaisa aapne highway engineering mein dekha tha hamare paas IRC tha to IRC ne design specification aapko provide kari thi in the case of highway। railway ke case mein jab hum logo ne discussion kiya tha to in the case of railway we have the railway board to railway board ki recommendations ko aapne follow kiya tha yes or no। सिमिलरली जब एयरपोर्ट रनवे डिजाइनिंग की बात करेंगे तो वी हैव 2 organizations वन इज गोइंग टू बी योर FAA क्या मतलब इसका फेडरल एविएशन एजेंसी एंड सेकेंड ऑर्गेनाइजेशन दैट वी आर हैविंग दैट इज ICAO इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन। तो दीज आर द 2 bodies दैट प्रोवाइड यू द गाइडलाइंस जो आपको गाइडलाइंस प्रोवाइड करेंगी रिलेटेड टू द एयरपोर्ट डिजाइनिंग। तो रनवे ओरिएंटेशन फिक्स करने के लिए व्हाट आर द डेटा रिक्वायर्ड।
तो द ओरिएंटेशन ऑफ द रनवे विल डिपेंड अपॉन द डायरेक्शन ऑफ द विंड. डायरेक्शन ऑब्वियसली विंड इज गोइंग टू बी द वन ऑफ द इंपॉर्टेंट फैक्टर जिसके बेसिस पे आप रनवे के ओरिएंटेशन को सेलेक्ट करने वाले. यस, और डिटर्मिनेशन ऑफ द रनवे ओरिएंटेशन इज ए क्रिटिकल टास्क इन द प्लानिंग एंड डिजाइन ऑफ द एयरपोर्ट. तो ऑब्वियसली फॉर दैट वी विल कलेक्ट सम डेटा. कुछ डेटा हम लोग कलेक्ट करने वाले हैं. वी विल फॉलो सम अप्रोच और उस अप्रोच के बेसिस पे यू कैन फिक्स द ओरिएंटेशन ऑफ द रनवे. तो हर एयरपोर्ट पे रनवे का ओरिएंटेशन सेम नहीं होगा. यस और नो, जितने भी एयरपोर्ट आप देख रहे हैं सभी के सभी एयरपोर्ट पे जो रनवे आपने प्रोवाइड किए द ओरिएंटेशन विल सेम दैट द सिचुएशन विल बी नॉट लाइक दैट. इट विल डिपेंड अपॉन द विंड कैरेक्टरिस्टिक्स. तो लाइक ड्यूरेशन क्या है, इंटेंसिटी क्या है. यस, तभी हम लोग सारी बातें करने वाले. तो विंड डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट. विंड डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट टू फाइंड आउट द टू फिक्स द ओरिएंटेशन ऑफ द रनवे. और इससे रिलेटेड क्या स्टडी करने वाले, तो इफ वी टॉक अबाउट द विंड डेटा टू सेलेक्ट द रनवे ओरिएंटेशन, तो यहां पर विंड से रिलेटेड तीन चीजें आपको चाहिए, डायरेक्शन, ड्यूरेशन एंड इंटेंसिटी. डायरेक्शन, ड्यूरेशन एंड इंटेंसिटी ऑफ द विंड. और ये सभी का सभी डेटा जो आप कलेक्ट करने वाले, दिस डेटा वी विल कलेक्ट फॉर मिनिमम 5 ईयर्स ड्यूरेशन. 5 साल का, जहां पर भी आपकी एयरपोर्ट की साइट है, जहां पर भी आप रनवे प्रोवाइड करना चाह रहे हैं, तो वी हैव टू कलेक्ट द डेटा फॉर फाइनलाइजिंग द रनवे ओरिएंटेशन. और विंड के मेट से रिलेटेड डायरेक्शन की बात करने वाले हैं, ड्यूरेशन की बात करने वाले हैं और इंटेंसिटी की बात करने वाले हैं. तो वी विल कलेक्ट द विंड डेटा ओवर द पीरियड ऑफ 5 ईयर्स. 5 ईयर का कम से कम आपके पास डेटा अवेलेबल होना चाहिए. ऑब्वियसली द रनवे लेंथ रिक्वायरमेंट विल बी मोर. रनवे लेंथ रिक्वायरमेंट विल मोर अगर इफ लैंडिंग एंड टेक ऑफ ऑपरेशंस आर परफॉर्म्ड अलोंग द विंड डायरेक्शन. अलोंग द विंड डायरेक्शन उस केस में, तो ऑब्वियसली, तो बेसिकली इन दिस लेक्चर वी विल ट्राई टू understand कि what are the various guidelines. जो आपने बोला ICAO organization है, तो runway की length को design करने के लिए what are the important guidelines that we will discuss one by one. तो orient wind data की अगर बात करें तो wind intensity is important. तो intensity को हम लोग speed, basically we are talking about the speed report in KMPH, किलोमीटर पर आवर में wind की intensity को आप record करने वाले. duration की अगर बात करें तो time period फॉर विच द विंड ऑफ सर्टेन इंटेंसिटी ब्लोज इन अ सर्टेन डायरेक्शन. किस डायरेक्शन में, किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में किस इंटेंसिटी से विंड ब्लो हो रहा है, तो दैट विल बी द ड्यूरेशन किस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए. तो ऑब्वियसली द इंटेंसिटी इज रिक्वायर्ड, द ड्यूरेशन इज रिक्वायर्ड एंड द डायरेक्शन इज ऑल्सो रिक्वायर्ड. तो इन विच डायरेक्शन द विंड इज ब्लोइंग. तो ये तीन पैरामीटर बहुत इंपॉर्टेंट है to finalize the orientation of the runway. So the direction of the wind is variable and keeps on changing throughout the year. So, अलग अलग time पे क्या wind की direction है, ये आपको find out करना पड़ेगा, ये आपको record करना पड़ेगा. और इस data को, wind के इस data को हम कुछ diagrammatically represent कर सकते हैं. और to represent all these विंड डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए वी कैन प्रोवाइड द विंड रोज डायग्राम. ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है, इस डायग्राम को आप बोलते हैं विंड रोज डायग्राम. तो विद द हेल्प ऑफ विंड रोज डायग्राम, और ये दो तरीके के होते हैं डायग्राम. तो देर आर टू टाइप्स ऑफ विंड रोज डायग्राम यू कैन से. तो ये डायग्राम मैंने एक रेफरेंस के लिए आपको प्रोवाइड किया है. इन दिस वे वी कैन रिप्रेजेंट द विंड डेटा इन अ सिस्टमैटिक वे. तो विंड के डेटा को सिस्टमैटिक वे में रिप्रेजेंट करने के लिए वी कैन यूज द विंड रोज डायग्राम. अब ऑब्वियसली, तो अगर मैं बात करूं विंड रोज डायग्राम के तरीके, वी हैव टू टाइप्स ऑफ विंड रोज डायग्राम, टाइप वन एंड टाइप टू. तो पहला टाइप वन जो होने वाला, इट विल ओनली शो द डायरेक्शन एंड ड्यूरेशन ऑफ द विंड.
तो फर्स्ट टाइप का जो विंड रोज डायग्राम होने वाला, दैट विल शो द डायरेक्शन एंड ड्यूरेशन ऑफ द विंड, एंड सिमिलरली द टाइप टू ऑफ द विंड रोज डायग्राम विल शो द डायरेक्शन ड्यूरेशन एंड इंटेंसिटी। तो विंड टाइप टू में अगर बात करें तो विंड से रिलेटेड आपको कंप्लीट डिटेल रिप्रेजेंट कर सकते हैं आप, डायरेक्शन ड्यूरेशन एंड इंटेंसिटी। और इस डेटा को आप कलेक्ट करने वाले, इस डेटा को आप कलेक्ट करने वाले ओवर द पीरियड ऑफ 5 ईयर, कम से कम 5 साल का आपके पास डेटा होना चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल किसी सिचुएशन पर दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द विंड, विंड इज ब्लोइंग इन दिस डायरेक्शन, इस तरीके से कुछ विंड अगर ब्लो कर रही है, ऑब्वियसली लेट्स से इफ दिस एंगल इज गोइंग टू बी थीटा, तो कैन वी से दिस इज गोइंग टू बी द वी कॉस थीटा, कंपोनेंट ऑफ दिस विंड स्पीड विल बी वी कॉस थीटा, यस और नो। सिमिलरली दिस इज गोइंग टू बी द वी साइन थीटा, दिस विल बी द अनदर कंपोनेंट। और कहीं पे भी अगर आपको रनवे का ओरिएंटेशन, इंटेंसिटी मतलब किस स्पीड से बेटा, इंटेंसिटी मतलब किस स्पीड से, रिपोर्टेड एज द वेलोसिटी, किस स्पीड, स्पीड क्या है आपकी विंड के ब्लोन की स्पीड क्या है, क्लियर क्लियर बेटा इंटेंसिटी के बारे में बात। ड्यूरेशन ऑब्वियसली किसी पर्टिकुलर इंटेंसिटी की विंड कितने टाइम तक ब्लो हो रही है इन सेम डायरेक्शन, तो ये सारा डेटा आप कलेक्ट करते हैं, यस। तो क्या बोला, दिस वॉज द, लेट्स से दिस इज द वी, वी कैन टेक द कंपोनेंट, दिस इज वी कॉस थीटा एंड दिस इज गोइंग टू बी वी साइन थीटा। विंड का जो नॉर्मल कंपोनेंट है, कैन आई से दिस इज द नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ द विंड, कैन आई से दिस इज द नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ द विंड, और इस विंड के नॉर्मल कंपोनेंट को आप बोलते हैं क्रॉस विंड, इसी को हम लोग क्या बोल सकते हैं बेटा, क्रॉस विंड ऑब्वियसली। तो फॉर एग्जाम्पल इफ दिस इज योर रनवे, इफ योर एयरक्राफ्ट विल मूव इन दिस डायरेक्शन, ये कुछ आपका एयरक्राफ्ट मूव कर रहा है, इन दैट केस दिस क्रॉस विंड कंपोनेंट, ये क्रॉस विंड कंपोनेंट आपके लेटरल मूवमेंट को अफेक्ट करेगा कि नहीं करेगा, यस और नो। तो दिस नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ द विंड विल अफेक्ट द लेटरल मूवमेंट ऑफ द एयरक्राफ्ट, ये एयरक्राफ्ट के लेटरल मूवमेंट को अफेक्ट करेगा। तो ड्यूरिंग द लैंडिंग एंड टेक ऑफ, लैंडिंग एंड टेक ऑफ के केस में आपको एनालाइज करना पड़ेगा अबाउट द क्रॉस विंड कंपोनेंट। तो सबसे पहले तो ये समझा हम लोगों ने कि क्रॉस विंड होता क्या है, इट इज द नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ योर विंड, तो इट विल अफेक्ट द लॉन्गिट्यूडनल लेटरल मूवमेंट ऑफ योर एयरक्राफ्ट, तो लेटरल मूवमेंट को अफेक्ट ना करे, दैट फॉर दैट दिस क्रॉस विंड कंपोनेंट शुड बी विद इन द परमिसिबल लिमिट। ऑब्वियसली ये जीरो तो नहीं हो सकता है ना, ये जीरो तो नहीं होगा ना, बट अगर ये क्रॉस विंड कंपोनेंट अपनी परमिसिबल लिमिट पे है तो इट विल नॉट अफेक्ट योर लेटरल मूवमेंट, आपके एयरक्राफ्ट के लेटरल मूवमेंट को ये अफेक्ट नहीं करेगा, यस और नो। तो क्या बोला गया, यहां तक की बातें क्लियर, एक बार सभी लोग कंफर्म कर देना। तो द परसेंटेज ऑफ टाइम ड्यूरिंग विच इन अ ईयर, ड्यूरिंग विच इन अ ईयर द क्रॉस विंड कंपोनेंट रिमेन्स within the permissible limit, और इसी को आप बोलते हैं विंड कवरेज। तो एक टर्म बेटा इंपॉर्टेंट है, आपको सभी को पता होना चाहिए, वी आर डिस्कसिंग वन बाय वन। तो अभी आपने समझा क्रॉस विंड क्या होता है, तो इट इज द नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ द विंड। और व्हाट डू यू मीन बाय द विंड कवरेज, तो पूरे साल में जितने दिनों तक आपका ये नॉर्मल कंपोनेंट जो है वो विद इन परमिसिबल लिमिट रहेगा, दैट विल बी द विंड कवरेज, उसको आप डिफाइन कर रहे हैं, दैट इज द विंड कवरेज। तो अगर स्मॉलर साइज के एयरक्राफ्ट की बात करें, फॉर स्मॉल एयरक्राफ्ट के लिए जो परमिसिबल स्पीड होती है आपके विंड की, क्रॉस विंड की,
दैट इज द 15 KMPH, 15 KMPH. और अगर मैं बात करता हूं इन द केस ऑफ बिगर साइज फॉर बिग एयरक्राफ्ट दिस परमिसिबल लिमिट विल बी 25 KMPH. नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ द विंड वेलोसिटी दैट इज द क्रॉस विंड, दैट इज द क्रॉस विंड. इसी को आपने बोला क्रॉस विंड. क्लियर है बेटा? तो ये परमिसिबल लिमिट भी आपको पता होनी चाहिए. फॉर द स्मॉल एयरक्राफ्ट द मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड ऑफ द क्रॉस विंड इज 15 KMPH एंड फॉर द बिग एयरक्राफ्ट द स्पीड इज 25 KMPH. और जितने टाइम तक, जितने परसेंटेज ऑफ टाइम तक एक साल में ये विंड की स्पीड, नॉर्मल विंड कंपोनेंट की स्पीड इन लिमिट से कम रहने वाली है, उसी को आप बोलने वाले हैं विंड कवरेज. उसी को आप बोलने वाले हैं विंड कवरेज. तो वी कैन नॉट सेलेक्ट द ओरिएंटेशन इन दैट डायरेक्शन. अगर विंड का कंपोनेंट ज्यादा है तो वी कैन नॉट सेलेक्ट द ओरिएंटेशन. फॉर दैट टू सेलेक्ट द रनवे ओरिएंटेशन, इसीलिए तो ये पूरी स्टडी परफॉर्म कर रहे हैं. तो वी विल चेक द सुटेबिलिटी, वी विल चेक द सुटेबिलिटी कि किस डायरेक्शन में आपका रनवे का डायरेक्शन हो सकता है, ओरिएंटेशन हो सकता है. इन दैट केस वी विल कलेक्ट फॉर सम मोर डेटा और बेस्ड ऑन द डेटा, बेस्ड ऑन द एनालिसिस हम लोग रनवे के ओरिएंटेशन को सेलेक्ट कर सकते हैं. बट वेन एवर यू विल सेलेक्ट द ओरिएंटेशन, हाँ बेटा एयरपोर्ट स्टार्ट कर सकते हैं. ऑब्वियसली आपका रेलवे, आपके ट्रांसपोर्टेशन में हाईवे, रेलवे, एयरपोर्ट, ये पूरा आपके सिलेबस का पार्ट है गेट का. तो यस यू कैन स्टार्ट योर एयरपोर्ट इंजीनियरिंग डिस्कशन. अगर आपने हाईवे रेलवे कंप्लीट कर रखा तो ऑब्वियसली यू शुड कंप्लीट द एयरपोर्ट इंजीनियरिंग डिस्कशन, कंप्लीट कर सकते हैं. दैट इज नॉट रिक्वायर्ड. तो विंड कवरेज की आपने बात कर ली, दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, ये मैंने डिसाइड कर दिया है. ये क्या, व्हाट डू यू मीन बाय द काम पीरियड? तो दिस इज द पीरियड फॉर विच द विंड इंटेंसिटी रिमेन्स बिलो द 6.4 KMPH. जितने भी समय के लिए आपकी विंड की स्पीड किसी भी डायरेक्शन में, इन एनी डायरेक्शन, इफ द स्पीड इज, विंड स्पीड इज लेस देन 6.4 KMPH, तो उस पीरियड को आप क्या बोल रहे हैं? दैट पीरियड यू आर कंसिडरिंग एज द काम पीरियड. तो ये छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के फॉर्म में आपके एग्जाम में पूछा जाता है. क्रॉसविंड क्या होता है, परमिसिबल लिमिट्स क्या है, काम पीरियड क्या होता है, ऑल दीज पॉइंट यू शुड नो. तो विंड रोज डायग्राम की बात कर ली, ऑब्वियसली वी आर नॉट गोइंग इन दैट मच डिटेल. तो आपसे यहां पर एक क्वेश्चन पूछा था, विंड रोज डायग्राम इज रिलेटेड टू, नहीं कंप्लीट किया है तो पहले उसको कंप्लीट कर लो, नहीं कंप्लीट किया तो पहले उसको कंप्लीट कर लो. तो यस वी हैव डिस्कस्ड, देयर आर टू टाइप्स ऑफ विंड रोज डायग्राम. टाइप वन विल शो द डायरेक्शन एंड ड्यूरेशन, टाइप टू विल शो द डायरेक्शन, ड्यूरेशन एंड इंटेंसिटी. चलो तो व्हाट आर द डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन, रनवे के क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन है. तो जस्ट आई हैव मेंशन ऑल दीज पॉइंट्स. तो सिंगल रनवे, पैरेलल रनवे, ड्यूल पैरेलल रनवे, इंटरसेक्टिंग रनवे एंड वी शेप रनवे, दीज आर द वेरियस कॉन्फ़िगरेशन ऑफ द रनवे दैट आर अवेलेबल. तो लेट्स कम बैक टू द मेन डिस्कशन. जो हमारा मेन डिस्कशन है वो यहां से स्टार्ट हो रहा है. हाउ वी कैन डिसाइड द रनवे लेंथ, रनवे लेंथ को कैसे डिसाइड किया जाए. तो वी हैव सम स्टैंडर्ड, वी हैव सम ऑर्गेनाइजेशन, जैसे मैंने बोला ICAO, तो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ने आपको एक तरीका बताया है, जिस तरीके की हेल्प से, जिस मेथड को फॉलो करके यू कैन कैलकुलेट द रनवे लेंथ. आप रनवे लेंथ को कैलकुलेट कर सकते हैं, समझना ध्यान से. तो एक आपको एक पूरा प्रोसेस बताया गया. ICAO हैज डिफाइंड अ प्रोसेस टू कैलकुलेट द रनवे लेंथ. यू हैव टू फॉलो अ प्रोसेस इन अ सिक्वेंशियल फॉर्मेट. जैसा प्रोसेस आपको बताया गया, स्टेप बाय स्टेप एनालिसिस आपको बताई गई है, उसी सिक्वेंस में आपको अपनी स्टडी को कैरी फॉरवर्ड करना है, देन यू विल एबल टू कैलकुलेट द रनवे लेंथ. अब जरा आसान भाषा में अगर चीजों को समझे, तो फॉर एग्जाम्पल आई वॉन्ट टू प्रोवाइड अ रनवे. तो एक रनवे लेंथ आपको प्रोवाइड करेगी, दैट इज द बेसिक रनवे लेंथ. अब ये बेसिक रनवे लेंथ का क्या मतलब है, ध्यान से समझना बेटा.
व्हाट डू यू मीन बाय दैट दिस बेसिक रनवे लेंथ. तो यहां पर आपने बोला कि बेसिक रनवे लेंथ के लिए वी हैव सम सेट ऑफ रिक्वायरमेंट्स, हमें कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं. अगर ऐसा है इन दैट केस वी कैन डायरेक्टली रिफर द वी कैन डायरेक्टली प्रोवाइड द बेसिक रनवे लेंथ एज पर द ICAO रिकमेंडेशन. अगर सभी स्टैंडर्ड कंडीशंस अवेलेबल हैं, लिसन केयरफुली, इफ ऑल द स्टैंडर्ड रिक्वायरमेंट्स दैट आर अवेलेबल, जहां पर भी आप एयरपोर्ट बना रहे, इन दैट केस फॉर दैट स्टैंडर्ड कंडीशन ICAO हैज प्रोवाइडेड ऑलरेडी प्रोवाइडेड द बेसिक रनवे लेंथ ऑफ द एयर, द बेसिक रनवे लेंथ इज प्रोवाइडेड बाय द ICAO. सर क्या रिक्वायरमेंट है, क्या रिक्वायरमेंट है? तो इन्होंने बोला कि जो आप एयरपोर्ट बनाने वाले, एयरपोर्ट या रनवे जो आप बनाने वाले, एयरपोर्ट एल्टीट्यूड इज एट सी लेवल, एयरपोर्ट का जो एलिवेशन है, एलिवेशन क्या जो रेफरेंस है, एल्टीट्यूड जो है वो आप ले रहे हैं एट सी लेवल, एट मीन सी लेवल, ठीक है. टेम्परेचर, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट एयरपोर्ट, तो एयरपोर्ट में जो स्टैंडर्ड टेम्परेचर है दैट इज द 15 डिग्री सेल्सियस. दीज आर द कंडीशंस, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड. रनवे इज लेवल्ड इन द लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन, आपने रनवे को लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में लेबल्ड कर रखा, देयर इज नो ग्रेडियंट, कोई स्लोप नहीं प्रोवाइड किया गया है. और एयरक्राफ्ट इज लोडेड, टू इट्स फुल कैपेसिटी, एयरक्राफ्ट को आपने, ये एग्जांपल्स नहीं दे रहा हूं, दीज आर द स्टैंडर्ड कंडीशन, दीज आर द रिक्वायरमेंट्स, दीज आर द रिक्वायरमेंट्स. तो सुनो पहले कंडीशंस क्या है, सुनो पहले कंडीशंस क्या है. और स्पीड ऑफ द विंड, स्पीड ऑफ विंड इज जीरो, विंड की स्पीड जीरो है. मतलब अगर ये पांच कंडीशंस हैं तो फिर आपको वहां पर रनवे की लेंथ निकालने के लिए कोई दिक्कत नहीं है. If all these conditions are satisfied, your runway is at main sea level. अगर आपका runway main sea level पे है, वहां पर standard temperature जो है 15 degree Celsius है, longitudinal direction में आपने कोई slope या फिर कोई gradient provide नहीं कर रखा है. You have not provided any slope, any gradient in the longitudinal direction. Aircraft जो move करने वाला, that is loaded to its full capacity. And the wind of the speed is zero on the runway. अगर runway पे wind की speed zero है, if all these conditions are satisfied, तो you can follow the basic runway length. आप वहां पर basic runway length provide कर सकते हैं जो आपको ICAO ने provide की है. तो if all these conditions are fulfilled, you can directly provide the basic runway length. Suggested by the ICAO. ICAO stands for International Civil Aviation Organization. यहां तक की बात समझ में आ गई कि नहीं? यहां तक की बात समझ में आ गई. If all these conditions are fulfilled, then we can go for the basic runway length. और ये basic runway length, ये basic runway length आपको provide किया है ICAO ने. Sir, airport altitude reduced level है ना? हाँ बेटा, हम मीनसी लेवल पे एयरपोर्ट बना रहे हैं, तो जहां पर आप मीनसी लेवल डिफाइन कर रहे हैं वहीं पर अगर आप रनवे कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, दिस इज द स्टैंडर्ड कंडीशन. अगर ऑब्वियसली मीनसी लेवल से सर्टेन हाइट पे, एलिवेशन पे या डिप्रेशन पे अगर आप एयरक्राफ्ट मूव कराना चाहते हैं, वहां पर अगर आप रनवे प्रोवाइड करेंगे, इन दैट केस फिर वहां पर आपको करेक्शंस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी. तो वही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर अगर सारी कंडीशंस ऐसी हैं जो बताई गई हैं स्टैंडर्ड, इन दैट केस वी कैन गो फॉर द बेसिक रनवे लेंथ. उस केस में आप बेसिक रनवे लेंथ प्रोवाइड कर सकते हैं. बट
जब कभी भी ये कंडीशंस में कुछ चेंज होने वाला, देयर विल बी द वेरिएशन। जरूरी नहीं है कि जहां पर भी आप सभी एयरपोर्ट मीनसी लेवल के पे बनाए, दिस इज नॉट प्रैक्टिकली पॉसिबल, यस और नो। तो फॉर एग्जांपल वी वांट टू प्रोवाइड द एयरपोर्ट इन द लद्दाख, लेह और लद्दाख में आप बना रहे, इन दैट केस क्या होने वाला? कल है बेटा, कल सभी क्वेश्चन का डिस्कशन है स्पेशल क्लासेस में। तो क्या मैंने बताया, इफ देयर विल बी एलिवेशन, ऑब्वियसली फॉर एग्जांपल स्टैंडर्ड कंडीशन में तो आपने बोला दिस इज द मीनसी लेवल, यहां पर हम लोग रनवे बना रहे, बट फॉर एग्जांपल दिस इज द, इफ दिस इज द एलिवेशन ऑफ द एयरपोर्ट साइट, ये आपकी साइट है जहां पर आप, दिस इज द एलिवेशन जहां पर आप रनवे बनाना चाह रहे हैं, तो मैं नहीं लगता है देयर आर सम करेक्शंस, वहां पर आपको इन सभी चीजों के लिए करेक्शंस अप्लाई करने पड़ेंगे। कहानी समझ लो कि नहीं, अगर स्टैंडर्ड कंडीशन से वेरी कर रही है आपकी कंडीशन, इन दैट केस करेक्शंस आर रिक्वायर्ड, उस केस में फिर आपको करेक्शन प्रोवाइड करने पड़ेंगे, यस और नो। तो क्या करेक्शन है? तो बेसिक रनवे लेंथ तो समझ गए, और अगर करेक्शंस की बात करें तो लेट्स टॉक अबाउट द करेक्शंस। करेक्शंस का गेम क्या है, और ये जो भी करेक्शन आप अप्लाई कर रहे हैं एज पर द आईसीएओ गाइडलाइन, हम लोग यहां पर आईसीएओ की गाइडलाइन को फॉलो कर रहे हैं और उसके अकॉर्डिंग ही करेक्शंस को अप्लाई करेंगे। तो आईसीएओ ने बोला कि आपको तीन करेक्शन अप्लाई करने हैं। You have to apply the elevation correction. आपको elevation correction apply करना पड़ सकता है, temperature correction apply करना पड़ सकता है, और gradient का correction आपको apply करना पड़ सकता है। तो अगर elevation meansy level है, no correction is required. लेकिन अगर elevation meansy level नहीं है airport site का, उस case में आपको elevation correction apply करना पड़ेगा। और जब elevation change होगा, Obviously, in that case, you have to also apply the correction for the temperature. उस केस में फिर आप temperature का correction भी apply करेंगे, और अगर gradient नहीं है, if no gradient is there in the longitudinal direction, no correction is required. But जहां पर भी आप runway बना रहे हैं, if the terrain is having the gradient, if the field is having the slope, फिर उस केस में आपको gradient के लिए भी correction apply करना पड़ेगा। ये सभी के सभी करेक्शन किस पे अप्लाई करेंगे? वी विल अप्लाई ऑल दीज करेक्शंस ऑन द बेसिक रनवे लेंथ। बेसिक रनवे लेंथ तो हमको पता है ना, तो ऑन द बेसिक रनवे लेंथ वी विल अप्लाई दीज करेक्शन, एंड द करेक्टेड रनवे लेंथ विल बी प्रोवाइडेड वहां पर, जिस भी साइट की आप बात कर रहे हैं वहां पर। फिर आप क्या प्रोवाइड करने वाले हैं? करेक्टेड रनवे लेंथ प्रोवाइड करेंगे। तो सबसे पहले यही सीक्वेंस भी रहने वाला, ध्यान से समझना। तो ICAO ने बोला यू हैव टू अप्लाई द करेक्शन इन दिस सीक्वेंशियल फॉर्म। विंड का करेक्शन नहीं रिक्वायर्ड है। क्यों नहीं रिक्वायर्ड है बात करेंगे। विंड का करेक्शन नहीं रिक्वायर्ड है, डोंट वरी। ये तीन करेक्शंस आपको ICAO ने बोले, वी हैव टू अंडरस्टैंड द सीक्वेंस एंड द गाइडलाइन। तो लेट्स टॉक अबाउट द करेक्शन फॉर एलिवेशन। तो बेटा अगर एलिवेशन करेक्शन की बात करें, तो सबसे पहला करेक्शन एलिवेशन करेक्शन ही लगेगा बेसिक रनवे लेंथ में। तो क्या बोला गया, आईसीएओ रिकमेंड्स दैट बेसिक रनवे लेंथ शुड बी इंक्रीज्ड By 7% per 300 meter elevation above mean sea level। ये guideline आपको provide की गई। This is the very important guideline। क्या guideline बोली गई? कि अगर mean sea level पे आप airport बना रहे, If your runway elevation is at mean sea level, in that case, no correction is required for the elevation. उस केस में एलिवेशन के लिए कोई भी करेक्शन रिक्वायर्ड नहीं है।
बट अगर एलिवेशन चेंज हो रहा है तो आप अपनी बेसिक रनवे लेंथ को 7% इंक्रीज कर दीजिए, इंक्रीज द बेसिक रनवे लेंथ बाय 7% फॉर एवरी 300 मीटर एलिवेशन, फॉर एवरी 300 मीटर एलिवेशन। तो फॉर एग्जांपल, तो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड, दिस वाज द मीन सी लेवल और हम जो बना रहे हैं रनवे, वी आर प्रोवाइडिंग द रनवे एट एन एलिवेशन ऑफ 300 मीटर। तो यहां पर जो प्रोवाइड करते हैं, यहां पर तो प्रोवाइड करते हैं बेसिक रनवे लेंथ, यहां पर तो प्रोवाइड करते हैं बेसिक रनवे लेंथ, बट हेयर वी विल प्रोवाइड, वी विल इंक्रीज, यहां पर आप इंक्रीज करने वाले हैं बेसिक रनवे लेंथ को बाय 7%। हर 300 मीटर एलिवेशन के लिए आपको बेसिक रनवे लेंथ को 7% इंक्रीज कर देना है। दिस इज द गाइडलाइन प्रोवाइडेड बाय द ICAO रिलेटेड टू योर एलिवेशन करेक्शन। एक बार तसल्ली से देख लो और कंफर्म कर दो कि डिस्कशन क्लियर है कि नहीं। इफ द डिस्कशन इज क्लियर देन वी कैन मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट, फिर हम अगले पॉइंट की बात कर सकते हैं। एलिवेशन करेक्शन की क्या गाइडलाइन है, क्लियर है सभी को? ठीक है, तो बेटा नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड नेक्स्ट क्लास में चेंज कर लेंगे, नेक्स्ट क्लास में चेंज कर लेंगे कलर, ठीक है? चलो, तो अब एलिवेशन का करेक्शन लगा दिया। नाउ व्हाट इज द गाइडलाइंस रिलेटेड टू द टेम्परेचर करेक्शन, टेम्परेचर करेक्शन के लिए बात करते हैं। तो यार तुम एक बात बताओ, मीनसी लेवल पर स्टैंडर्ड टेम्परेचर कितना था, मीनसी लेवल पर स्टैंडर्ड टेम्परेचर कितना था? तो अभी आपने बोला द स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट मीनसी लेवल इज 15 डिग्री सेल्सियस। सबसे इंपॉर्टेंट यही है, सबसे इंपॉर्टेंट यही है, और यहीं पर तुम गलती करोगे। तो पहले एक बार गाइडलाइन को समझ लेते हैं कि क्या गाइडलाइन प्रोवाइड की ICAO ने, फिर वी विल सी कि कैसे। 25 कहां से आ गया, 25 कहां से आ गया, 25 लिख दिया क्या? स्टैंडर्ड टेम्परेचर 15 है, 25 नहीं है, ठीक है? तो क्या बोला गया, तो ये तो स्टैंडर्ड की बात हो रही थी, ये आपका स्टैंडर्ड था जब आप बात कर रहे थे मीनसी लेवल पे, जब आप अपने रनवे को कंस्ट्रक्ट कर रहे। 29.92, ये क्या भाई, ये 29.92 क्या है? तो यार जब तुम्हारा एलिवेशन, तो फॉर एग्जांपल दिस इज द मीनसी लेवल एंड दिस इज योर साइट जहां पर आप रनवे बना रहे, वेन एवर देर विल बी द चेंज इन द एलिवेशन, जब आप एलिवेशन चेंज करेंगे तो तुम्हें नहीं लगता है कि इस यहां पर का स्टैंडर्ड टेम्परेचर तो पता है, यहां का स्टैंडर्ड टेम्परेचर तो पता है, दैट इज 15 डिग्री सेल्सियस, बट जब एलिवेशन चेंज हो गया, इन दैट केस व्हाट शुड बी द स्टैंडर्ड टेम्परेचर? जब आपने एलिवेशन चेंज कर दिया उस केस में स्टैंडर्ड टेम्परेचर कितना होगा, तो ये पहले तो आप कैलकुलेट करिए। तो क्या बोला गया, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट रिक्वायर्ड एल्टीट्यूड इज कैलकुलेटेड बाय, जिस भी एल्टीट्यूड में, जितने भी एलिवेशन पे आप हैं, तो आप स्टैंडर्ड टेम्परेचर को कैलकुलेट कर सकते हैं, दैट इज गोइंग टू बी 15 डिग्री सेल्सियस माइनस 0.0065 इंटू चेंज इन एलिवेशन, इंटू चेंज इन एलिवेशन अबव मीन सी लेवल। तो दिस इज द स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट रिक्वायर्ड एल्टीट्यूड, दिस इज द स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट रिक्वायर्ड एल्टीट्यूड। 15 डिग्री सेल्सियस स्टैंडर्ड आपने डिफाइन किया था फॉर मीन सी लेवल, बट व्हेनेवर देयर विल बी चेंज इन द एलिवेशन, एलिवेशन चेंज की वजह से
यहां पर स्टैंडर्ड टेम्परेचर की वैल्यू भी तो चेंज होगी, यस और नो? बहुत ध्यान से समझना यार, अगर एक बार ये प्रोसेस पूरा क्लियर हो गया तो इजिली यू विल गेट योर मार्क्स, अदरवाइज देर विल बी चांसेस ऑफ एरर। अभी मैंने ये स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट रिक्वायर्ड एल्टीट्यूड निकाला है, अभी मैंने इतने डिस्कशन से स्टैंडर्ड टेम्परेचर निकाल लिया, तो समझो गेम को क्या गेम है। तो ये मीन सी लेवल था और मीन सी लेवल पे स्टैंडर्ड टेम्परेचर था आपको फॉर एग्जांपल 15 डिग्री सेल्सियस, आप एच एलिवेशन पे निकाल लेते, आप एच एलिवेशन पे रनवे बनाना चाह रहे, दिस इज योर रनवे साइट, वी वॉन्ट टू कंस्ट्रक्ट द रनवे एट एन एलिवेशन ऑफ एच, तो सबसे पहले आपने स्टैंडर्ड टेम्परेचर निकाला, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट एच एलिवेशन, तो ये क्या आ जाएगा 15 माइनस 0.0065 इनटू एच, इन दिस वे वी कैन कैलकुलेट द स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट एच एलिवेशन, यस और नो? इस तरीके से आपने स्टैंडर्ड टेम्परेचर निकाल लिया। अगला गेम क्या है कि जहां पर भी आप एयरपोर्ट बनाना चाह रहे हैं यहां का लोकल टेम्परेचर क्या है, यहां का लोकल टेम्परेचर कितना है, ये कैसे पता चलेगा? तो आपने क्या बोला कि लोकल, लिसन केयरफुली, लोकल बॉडी टेम्परेचर ऑफ ए पर्टिकुलर एरिया इज कॉल्ड एयरपोर्ट रेफरेंस टेम्परेचर, शॉर्ट में आप इसको बोल सकते हैं एआरटी, एयरपोर्ट रेफरेंस टेम्परेचर, और इट इज डिजाइन फॉर हॉटेस्ट मंथ ऑफ द ईयर। जो यहां का लोकल बॉडी टेम्परेचर है, जहां पर भी आपकी एयरपोर्ट कंस्ट्रक्शन साइट है, इस यहां के टेम्परेचर को आप क्या बोल रहे हैं, एआरटी, यहां के टेम्परेचर को आप क्या बोल रहे हैं, एआरटी। और एआरटी हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, तो एआरटी निकालने का तरीका भी बताया गया, दैट इज गोइंग टू बी टीए प्लस टीएम माइनस टीए बाय थ्री, टीए प्लस टीएम माइनस टीए बाय थ्री, गेट पे सवाल मिलेगा ये फॉर्मूला, कई बार अलग अलग एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा गया ये फॉर्मूला, कई एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में डायरेक्टली पूछा गया। तो आपने बोला कि सर जो इस जगह का लोकल बॉडी टेम्परेचर होने वाला है उस टेम्परेचर को निकालेंगे हम बेस्ड ऑन द हॉटेस्ट मंथ ऑफ द ईयर, बेस्ड ऑन द हॉटेस्ट मंथ ऑफ द ईयर। तो सर यहां पर टीए और टीएम क्या, ये नहीं समझ में आया, तो लेट्स से टीएम क्या मैंने बोला, तो मंथली मीन ऑफ मैक्सिमम डेली टेम्परेचर, मंथली मीन ऑफ मैक्सिमम डेली टेम्परेचर, सिमिलरली यहां पर टीए क्या है, तो मंथली मीन ऑफ एवरेज डेली टेम्परेचर, और ये दोनों वैल्यू आप निकालेंगे किसके लिए, ऑल दीज टू वैल्यू यू विल कंसीडर फॉर द हॉटेस्ट मंथ ऑफ द ईयर। तो हॉटेस्ट मंथ की, जो सबसे गर्म महीना होने वाला है, उस मंथ के लिए आप टीएम और टीए को डिफाइन करेंगे, और जब आपने टीएम और टीए को डिफाइन कर दिया, देन वी कैन कैलकुलेट द एआरटी, लोकल बॉडी टेम्परेचर, एयरपोर्ट रेफरेंस टेम्परेचर। और इस एआरटी और स्टैंडर्ड में जो डिफरेंस होगा टेम्परेचर का, इस एआरटी जो आपने लोकल टेम्परेचर निकाला और जो आपका स्टैंडर्ड टेम्परेचर था एट दैट एलिवेशन, इन दोनों के बीच में अगर कोई डिफरेंस होगा, फॉर दैट टेम्परेचर डिफरेंस वी विल प्रोवाइड द करेक्शन। ये कहानी है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट दैट लोकेशन एंड एआरटी एट दैट लोकेशन, इन दोनों के डिफरेंस पे के लिए, इन दोनों में
अगर कोई डिफरेंस होगा फॉर दैट टेम्परेचर डिफरेंस वी विल प्रोवाइड द करेक्शन फॉर द टेम्परेचर ऑन द फॉर द कैलकुलेशन ऑफ द रनवे लेंथ। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? सर ये हॉटेस्ट मंथ वाला गेम समझ में नहीं आया। तो फॉर एग्जाम्पल मान लो जून है, किसी ईयर का जून इज द हॉटेस्ट मंथ लेट से। तो भैया 1 जून की अगर बात करें, हाँ देखो देखो वही बता दिया। अरे यार डेटा कलेक्ट करना पड़ेगा, डेटा कलेक्ट करना पड़ेगा किस मंथ में टेम्परेचर पूरे साल में ज्यादा है वही हॉटेस्ट मंथ होगा। और इसका क्या क्राइटेरिया है? ओनली द टेम्परेचर इज द क्राइटेरिया टू फाइंड आउट द हॉटेस्ट मंथ। पूरे साल में सबसे ज्यादा किस महीने गर्मी पड़ रही थी, ये किस महीने सबसे ज्यादा गर्म रहा, हाँ? तो दैट यू कैन कैलकुलेट, दैट यू कैन डिफाइन बेस्ड ऑन द टेम्परेचर। तो फॉर एग्जाम्पल जून इज द हॉटेस्ट मंथ, जून इज द हॉटेस्ट मंथ, यस मंथली टेम्परेचर डिफाइन कर सकते हैं ना? नहीं। तो क्या बोला गया? फॉर एग्जाम्पल 1 जून के लिए अगर बात करें तो पूरे 1 जून का क्या एक एवरेज टेम्परेचर होगा? एवरेज टेम्परेचर फॉर 1 जून, पूरे 1 जून की अगर बात करें अगर, तो पूरे टाइम टेम्परेचर एक ही तो नहीं रहने वाला है। टेम्परेचर विल वेरी, यस और नो? टेम्परेचर विल वेरी, यस और नो? तो एवरेज टेम्परेचर फॉर द, फॉर एग्जाम्पल सुबह कोई और टेम्परेचर था, शाम को और था, रात को कुछ और था, तो आपने बोल दिया 1 जून का ये एवरेज टेम्परेचर है। और सिमिलरली 1 जून के लिए एक मैक्सिमम टेम्परेचर भी तो मिलेगा आपको कि भाई 1 जून को 45 डिग्री सेल्सियस तक का मैक्सिमम टेम्परेचर गया था। यू कैन फाइंड दिस टू वैल्यू फॉर अ पर्टिकुलर डे, यस और नो? किसी पर्टिकुलर दिन के लिए आप ये दो वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, यस और नो? तो एवरेज टेम्परेचर फॉर द 1 जून, मैक्सिमम टेम्परेचर फॉर द 1 जून। हाँ बेटा दिया रहेगा, तुम परेशान मत हो, सुन तो लो पहले मेरी बातें, तो सुन लो, सब दिया रहेगा। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? फॉर सिमिलरली वी कैन गो फॉर द 2nd जून, वी कैन गो फॉर द 3rd जून, अप टू 30th जून, यस और नो? इस तरीके से आप पूरे 30 दिन का डेटा ले सकते हैं क्या? तो हर दिन का तुम्हें मिल जाएगा एक एवरेज टेम्परेचर और एक मैक्सिमम टेम्परेचर। यू विल गेट द एवरेज टेम्परेचर एंड मैक्सिमम टेम्परेचर। यू विल गेट द एवरेज टेम्परेचर फॉर द 30th जून एंड यू विल ऑल्सो गेट द मैक्सिमम टेम्परेचर फॉर द 30th जून। अब बात करते हैं टीए और टीएम क्या था। अब बात करते हैं टीए और टीएम क्या था, पढ़ो जरा। तो मंथली मीन ऑफ द मैक्सिमम डेली टेम्परेचर, मंथली मीन ऑफ द मैक्सिमम डेली टेम्परेचर, तो ये जो जितने भी मैक्सिमम है ना, इनका मीन ले लो, इनका एवरेज ले लो, तो यू विल गेट द टीएम फॉर द हॉटेस्ट मंथ। यू विल गेट द टीएम फॉर द हॉटेस्ट मंथ। सिमिलरली अगर मैं बात करूं मंथली मीन ऑफ द एवरेज डेली टेम्परेचर, तो हर दिन का आपके पास एवरेज टेम्परेचर अवेलेबल है। यस, टेक द एवरेज ऑफ ऑल दीज 30 एंट्री, यू विल गेट द टीए, यू विल गेट द टीए। अभी क्लियर हुआ कि नहीं? तो ये टीए और टीएम कैसे पता चलेगा? अगर निकालना पड़े तो निकाल लेंगे, इफ द डेटा इज प्रोवाइडेड, अगर डेटा प्रोवाइडेड है तो, यस और नो? बोलो भाई। और अगर टीए और टीएम पता चल गया फॉर द हॉटेस्ट मंथ, तो आप एआरटी निकाल सकते हैं, टीए प्लस टीएम माइनस टीए बाई 3। गेट पे सवाल आया हुआ इससे, गेट 2020 खेलो जाके, गेट 2020 यू विल फाइंड 2 मार्क प्रॉब्लम बेस्ड ऑन द एआरटी। टीए दे रखा गया, टीएम दे रखा गया, पूछा गया एआरटी कितना होगा, पूछा गया एआरटी कितना होगा। यहां तक की बात क्लियर है?
डिस्कशन टिल नाउ इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस और नो बेटा? सभी लोग कंफर्म कर दो डिस्कशन क्लियर है। तो अब तक मुझे दो बातें पता चल गई हैं, जहां पर भी मैं रनवे बनाना चाह रहा हूं वहां पर कितना स्टैंडर्ड टेम्परेचर ये मुझे पता चल गया है, और अरे रुक जाओ मेरे लाल, और वहां का लोकल टेम्परेचर क्या ये भी मुझे पता चल गया। अब गाइडलाइन क्या है इस बात को समझो। तो क्या बोला गया, ICAO रिकमेंड्स दैट बेसिक रनवे लेंथ आफ्टर करेक्टेड फॉर एलिवेशन शुड इंक्रीज by 1% for every 1 degree Celsius rise of airport reference temperature above standard atmospheric temperature at that elevation. At that elevation. सबसे पहले आपके पास बेसिक रनवे लेंथ अवेलेबल थी, समझना, सबके पहले आपके पास बेसिक रनवे लेंथ अवेलेबल थी। उस बेसिक रनवे लेंथ पे नंबर एक पर आपने करेक्शन अप्लाई करा एलिवेशन का, एलिवेशन का करेक्शन अप्लाई करा, और हमारे पास आ गई करेक्टेड लेंथ, करेक्टेड लेंथ आफ्टर एलिवेशन करेक्शन। तो एलिवेशन का करेक्शन लगाने के बाद आपके पास एक करेक्टेड रनवे की लेंथ आ गई। नाउ वी विल अप्लाई द टेम्परेचर करेक्शन ऑन दिस लेंथ। हमें बेसिक रनवे लेंथ पे टेम्परेचर करेक्शन अप्लाई नहीं करना है, ये तरीका भी पता होना चाहिए, ये तरीका भी आपको पता होना चाहिए। तो क्या करने वाले, वी विल अप्लाई द करेक्शन, वी विल अप्लाई द करेक्शन ऑन द लेंथ दैट इज ऑलरेडी करेक्टेड फॉर द एलिवेशन। और कितना करेक्शन अप्लाई करेंगे, तो एयरपोर्ट रेफरेंस टेम्परेचर और स्टैंडर्ड टेम्परेचर, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट दैट लोकेशन। तो ये क्या था, तो 15 डिग्री सेल्सियस माइनस 0.0065 इनटू एच, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस आने वाला है, हर एक डिग्री सेल्सियस राइज के लिए आपको इस करेक्टेड लेंथ को 1% इंक्रीज कर देना है। यू हैव टू इंक्रीज दिस करेक्टेड लेंथ 1% फॉर एवरी 1 डिग्री सेल्सियस डिफरेंस बिटवीन द एआरटी एंड द स्टैंडर्ड टेम्परेचर एट दैट एलिवेशन। सब लिखा हुआ सामने, एक बार लाइन पढ़ लो, फिर न समझ में आया तो पूछो। सारा कुछ ये थ्योरेटिकली फॉर्म में लिख दिया, लैंग्वेज के फॉर्म में, और ये फ्लो चार्ट के फॉर्म में समझाया है। क्लियर है बेटा सभी को? द डिस्कशन इज क्लियर? आगे बात करें, तो अब तक क्या पढ़ा देखो, अब तक जो पढ़ा है हमारे पास, लेट ऐसे समझ लो, बेसिक रनवे लेंथ थी, ये तो बेटा ICAO बता पाएगा, ये तो ICAO बता पाएगा। अरे यार ऑब्वियसली व्हेन द एलिवेशन विल चेंज द एयर डेंसिटी विल चेंज,
जब आपके एलिवेशन चेंज हो रहे हैं, एयर डेंसिटी विल चेंज, कल आपने बात करी थी लिफ्ट फोर्सेस की, कल आपने बात करी थी ड्रैग फोर्सेस की, तो फॉर द मूवमेंट द रिक्वायरमेंट ऑफ द लेंथ ऑफ द रनवे लेंथ रिक्वायरमेंट विल बी डिफरेंट ना फॉर द डिफरेंट डिफरेंट डेंसिटी। अगर आपके मीडियम की डेंसिटी बदल गई है, अगर आपके मीडियम की डेंसिटी बदल गई है तो लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए रिक्वायरमेंट भी तो बदल जाएगी, यस और नो, क्या बोलते हो? आई होप द पॉइंट इज क्लियर। तो दैट्स व्हाई दे हैव सजेस्टेड द करेक्शंस। हाँ समझ लो, फ्लो चार्ट में समझ लो। तो हमारे पास बेसिक रनवे लेंथ था, हमारे पास बेसिक रनवे लेंथ था मान लो एक्स मीटर का, ऐसे समझो। बेसिक रनवे लेंथ में पहला आपने करेक्शन अप्लाई करा ग्रेट एलिवेशन का, फर्स्ट करेक्शन यू हैव अप्लाइड फॉर द एलिवेशन, और एलिवेशन का करेक्शन अप्लाई करने के बाद लेट्स सी यू आर गेटिंग दिस इज एक्स प्लस करेक्शन फॉर एलिवेशन, ऐसे बोल देते हैं, करेक्शन फॉर एलिवेशन, ये वैल्यू आ गई, दैट इज द करेक्शन फॉर एलिवेशन। क्लियर है? करेक्टेड वैल्यू ये आ जाएगी, दिस इज द करेक्टेड वैल्यू आफ्टर द एलिवेशन। हम लोग इसके लिए न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी सॉल्व करेंगे, तो वी विल सॉल्व द वेरियस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बेस्ड ऑन दिस कंसेप्ट। अब तक जो गेम है ये समझ लो बस, ठीक है। इसके बाद क्या बोला गया, अप्लाई द टेम्परेचर करेक्शन, तो टेम्परेचर करेक्शन जो आप अप्लाई करेंगे वो इस पे अप्लाई करेंगे। तो नाउ आफ्टर अप्लाइंग द टेम्परेचर करेक्शन एज पर द गाइडलाइन ऑफ द ICAO व्हाट विल बी द करेक्टेड लेंथ, तो दिस इज गोइंग टू बी एक्स प्लस CE प्लस CT, यस और नो, एक्स प्लस CE और CT, यही तो होने वाला है ना। तो वी विल अप्लाई द करेक्शन ऑन दिस करेक्टेड लेंथ। बेसिक रनवे लेंथ का गेम खत्म हो गया, बेसिक रनवे लेंथ में एलिवेशन का करेक्शन लगाया था, अब एलिवेशन का करेक्शन अप्लाई करने के बाद जो करेक्टेड वैल्यू है उस पे आप अप्लाई करेंगे टेम्परेचर करेक्शन, उस पे यू विल अप्लाई द टेम्परेचर करेक्शन। क्लियर? अब यहां पर फिर चेक करना है तुम्हें, चेक यहां पर तुम्हें एक इंपॉर्टेंट चेक अप्लाई करना है। वो चेक क्या बोला गया, तो बोला गया इफ द टोटल करेक्शन, इफ टोटल करेक्शन दैट बेसिक रनवे लेंथ इफ द टोटल करेक्शन, अरे ऐसे समझो, लैंग्वेज लैंग्वेज लिखना बड़ा कठिन है, आसान भाषा में समझो। अभी फॉर एग्जाम्पल द बेसिक रनवे लेंथ वॉज 100 मीटर, बेसिक रनवे लेंथ 100 मीटर था, आपने करेक्शन फॉर एलिवेशन निकाला, फॉर एग्जाम्पल दिस इज गोइंग टू बी 10 मीटर, तो करेक्टेड लेंथ क्या हो गई, करेक्टेड लेंथ आफ्टर एलिवेशन, एलिवेशन के बाद करेक्टेड लेंथ क्या आ गई, दैट इज गोइंग टू बी 110 मीटर। नाउ वी विल अप्लाई द टेम्परेचर करेक्शन, तो यू हैव कैलकुलेटेड द टेम्परेचर करेक्शन, लेट्स से दिस इज गोइंग टू बी 5 मीटर, तो नाउ व्हाट विल बी द करेक्टेड लेंथ आफ्टर द टेम्परेचर करेक्शन, टेम्परेचर करेक्शन के बाद करेक्टेड लेंथ क्या होने वाली है, तो 110 प्लस 5 दैट विल बी इक्वल टू 115 मीटर, दैट विल बी इक्वल टू 115 मीटर, यस और नो, यही गेम चल रहा अब तक जो पढ़ा हमने। मैंने बोला कितना टोटल करेक्शन कितना अप्लाई कर दिया, टोटल करेक्शन कितने परसेंट आपने अप्लाई कर दिया, निकाल सकते हो क्या, टोटल करेक्शन कितने परसेंट अप्लाई कर दिया आपने एलिवेशन और टेम्परेचर, तो ऑब्वियसली दिस इज गोइंग टू बी कितना, 15% आ जाएगा, यस और नो, टोटल करेक्शन जो कंबाइंड करेक्शन आपने अप्लाई किया एलिवेशन और टेम्परेचर का, तो नाउ यू हैव अप्लाइड द टोटल करेक्शन दैट इज 15%। तो चेक क्या है, इस बात को समझो, यहां पर चेक क्या बताया गया कि अगर टोटल करेक्शन लेस देन और इक्वल टू है 35% से,
इफ द टोटल करेक्शन दैट इज लेस देन और इक्वल टू 35%, उस केस में कोई भी विंड का करेक्शन रिक्वायर्ड नहीं है, उस केस में नो विंड करेक्शन इज रिक्वायर्ड। सुनो ध्यान से, तो अगर टोटल करेक्शन आफ्टर द एलिवेशन एंड द टेम्परेचर इज लेस देन और इक्वल टू 35%, इन दैट केस नो विंड करेक्शन इज रिक्वायर्ड। और अगर ये टोटल करेक्शन, अगर ये टोटल करेक्शन ज्यादा आ जाता है 35% से, अगर ये टोटल करेक्शन ज्यादा आ जाता है 35% से, उस केस में क्या बोला गया, चेंज कर दो, चेंज द अलाइनमेंट, चेंज द ओरिएंटेशन, आप अपने रनवे के ओरिएंटेशन को चेंज कर दो, परफॉर्म साइट अगेन, यू हैव टू चेंज द ओरिएंटेशन ऑफ द रनवे। मतलब क्या आसान भाषा में हम ये बोल सकते हैं कि इफ द करेक्शन इज लेस देन और इक्वल टू 35% विंड करेक्शन अप्लाई नहीं करना है। और यहां पर अगर ऐसी सिचुएशन आती है तो आपको सजेस्ट किया गया कि साइंटिफिक एनालिसिस करो, फिर साइंटिफिक एनालिसिस परफॉर्म करो, दोबारा से स्टडी परफॉर्म करो, इट शुड नॉट बी ग्रेटर देन 35%, टोटल करेक्शन शुड नॉट बी ग्रेटर देन 35%। और ये तरीका अगर आप फॉलो करेंगे तो ऐसा आपके लिए इकोनॉमिकल होने वाला है। इफ यू आर फॉलोइंग दीज स्टेप्स दैट इज गोइंग टू बी इकोनॉमिकल फॉर यू। तो फर्स्ट वी विल अप्लाई द एलिवेशन करेक्शन, देन वी विल अप्लाई द टेम्परेचर करेक्शन, देन वी विल चेक, और ये चेक अगर 35% से कम आ रहा तो कोई विंड की करेक्शन अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। और अगर ये करेक्शन जो आपने अप्लाई कर रखे 35% से ज्यादा है, उस केस में भी आपको क्या बोला गया कि आप फिर दूसरी स्टडी की बात करिए, एनालिसिस परफॉर्म करिए, वहां पर आप किसी भी तरीके का करेक्शन अप्लाई नहीं करेंगे फॉर द विंड। एक बार सभी लोग कंफर्म करो, या ऑल द दीज थिंग्स शुड बी कनेक्टेड, ये सारी चीजें आपको इसी तरीके से समझनी है। वी विल सी द एप्लीकेशन पार्ट, डोंट वरी। तो फर्स्ट वी आर कवरिंग द ऑल द गाइडलाइंस, सबसे पहले इन गाइडलाइंस को कंप्लीट कर रहे हैं, देन वी विल सी द एप्लीकेशन, कैसे कैसे अप्लाई करने वाले, दैट वी विल ऑल्सो डिस्कस। तो ये दो करेक्शन आपने अप्लाई कर लिए, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द थर्ड करेक्शन। दैट केस में विंड करेक्शन लगाना ना मोर देन 35 करनो, चेंज द ओरिएंटेशन, इन दैट केस यू विल नॉट अप्लाई द विंड करेक्शन, दैट विल नॉट द इकोनॉमिकल। करेक्शन फॉर टेम्परेचर का एक फॉर्मूला है, फिर एआरटी की क्या जरूरत पड़ा, वो जो फॉर्मूला आपने पढ़ा है 15 - 0.0065 × H, बेटा वो अबे जब तुम एलिवेशन चेंज करोगे तो स्टैंडर्ड की वैल्यू में चेंज होगा कि नहीं होगा, ये बताओ। आपने जो 15 डिग्री सेल्सियस स्टैंडर्ड टेम्परेचर बोला है बेसिक रनवे लेंथ के लिए, वो आपने तब बोला था जब आपका रनवे मीन सी लेवल पे था, जब आपका रनवे मीन सी लेवल पे था। नाउ यू आर कंस्ट्रक्टिंग द रनवे एट एन एलिवेशन ऑफ लेट्स से 100 मीटर, 100 मीटर एलिवेशन पे आप अपना रनवे बना रहे हैं, इन दैट केस वो 15 डिग्री सेल्सियस भी तो बदलेगा, यस और नो। तो एक टेम्परेचर आपने निकाला जो वहां का, जहां पर भी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, जहां पर भी रनवे बना रहे हैं, वहां का लोकल टेम्परेचर कितना है, और एक आपने एलिवेशन चेंज की वजह से निकाला कितना स्टैंडर्ड की वैल्यू में चेंज हो रहा है। उन दोनों के डिफरेंस के बेसिस पे वी कैन अप्लाई द टेम्परेचर करेक्शन। क्लियर है, पॉइंट इज क्लियर, यस और नो? एलिवेशन के साथ स्टैंडर्ड टेम्परेचर में भी तो चेंज आएगा। क्लियर है? इन दैट केस अगर आप अपना कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं रनवे का एट मीन सी लेवल, तो फॉर दैट द स्टैंडर्ड वैल्यू इज गोइंग टू बी फिक्स, वहां पर एआरटी निकालो,
बिल्कुल लगेगा, वहां पर आप एआरटी कैलकुलेट करिए, अगर कोई डिफरेंस है एआरटी और स्टैंडर्ड में तो उस केस में आपको करेक्शन अप्लाई करना पड़ेगा ऑब्वियसली। शशांक, इन दैट केस यू हैव टू अप्लाई द करेक्शन वेन एवर देर विल बी द डिफरेंस। अगर स्टैंडर्ड ही है उस केस में, अगर 15 डिग्री एआरटी है, अगर मीन सी लेवल पे 15 डिग्री सेल्सियस एआरटी है आपका और 15 डिग्री स्टैंडर्ड, इन दैट केस नो करेक्शन इज रिक्वायर्ड। गेटिंग माई पॉइंट? तीसरा करेक्शन की बात करते, करेक्शन फॉर ग्रेडियंट, करेक्शन फॉर ग्रेडियंट। तो आप सभी को पता है ग्रेडियंट मतलब आपके व्हीकल का, आपके एयरक्राफ्ट का एक कंपोनेंट काम करने लगता था। इन द केस ऑफ ग्रेडियंट अ कंपोनेंट विल एक्ट दैट विल बी एमजी साइन थीटा। तो इसकी वजह से क्या बोला गया, तो क्या करेक्शन, क्या गाइडलाइन बोली गई, आफ्टर करेक्टेड रनवे लेंथ फॉर एलिवेशन एंड टेम्परेचर, रनवे लेंथ शुड इन बी इंक्रीज्ड बाई 20% फॉर एवरी 1% ऑफ इफेक्टिव ग्रेडियंट। तो सबसे पहले आपको एलिवेशन करेक्शन अप्लाई करना है, उसके बाद आप टेम्परेचर करेक्शन अप्लाई करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे, और उसके बाद अगर ग्रेडियंट है हर 1% इफेक्टिव ग्रेडियंट के लिए जो करेक्टेड लेंथ आपके पास अवेलेबल है आफ्टर द एलिवेशन एंड टेम्परेचर, नाउ वी विल अप्लाई द करेक्शन ऑन दैट लेंथ एंड वी विल इंक्रीज द लेंथ बाय 20% फॉर एवरी 1% ऑफ द इफेक्टिव ग्रेडियंट। फॉर एवरी 1% ऑफ द इफेक्टिव ग्रेडियंट वी आर गोइंग टू इंक्रीज द करेक्टेड रनवे लेंथ बाय 20% एंड दैट करेक्टेड लेंथ इज अवेलेबल आफ्टर द एलिवेशन एंड टेम्परेचर करेक्शन। क्लियर है बेटा कहानी यहां तक की? तो ये अभी तो गाइडलाइन की बात करी, दिस इज द दीज आर द वेरियस गाइडलाइंस दैट वी हैव डिस्कस्ड रिलेटेड टू द करेक्शन, करेक्शन से रिलेटेड क्या गाइडलाइंस है फॉर एलिवेशन करेक्शन, फॉर टेम्परेचर करेक्शन, फॉर ग्रेडियंट करेक्शन, दैट वी हैव कवर्ड इन दिस टूडेज क्लास। आज की क्लास में हम लोगों ने यह डिस्कशन को कंप्लीट किया है। अगली क्लास में वी आर गोइंग टू रिवाइज दिस कंसेप्ट इन अ फ्लो चार्ट फॉर्मेट, स्टेप बाय स्टेप एक बार इनको देखेंगे, देन वी विल सी द न्यूमेरिकल। उसके बाद इस टॉपिक से रिलेटेड आप न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी डील करने वाले हैं जैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। तो आज जो भी डिस्कशन किया इससे थ्योरेटिकल क्वेश्चन आते हैं, इन योर एग्जाम यू विल फाइंड द थ्योरेटिकल क्वेश्चन लाइक व्हाट इज द करेक्शन फॉर द एलिवेशन, तो 7% फॉर एवरी 300 मीटर एलिवेशन डिफरेंस। व्हाट इज द करेक्शन फॉर द टेम्परेचर, तो 1% फॉर एवरी 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर डिफरेंस। व्हाट इज द करेक्शन फॉर द ग्रेडियंट, तो 20% फॉर एवरी 1% इफेक्टिव ग्रेडियंट। स्टैंडर्ड टेम्परेचर कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं एट एन एलिवेशन ऑफ एच, हाउ वी कैन कैलकुलेट द एआरटी, ऑल दीज आर योर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। या आपके आज के डिस्कशन से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो आपसे अलग अलग एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आई होप द डिस्कशन इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। आज की क्लास का गाइडलाइन का डिस्कशन सभी को क्लियर है। तो आईआरसी हैज सजेस्टेड दीज स्टेप्स, दीज गाइडलाइंस, जिसके बेसिस पे आप करेक्टेड लेंथ भी निकाल सकते हैं। एंड इन द नेक्स्ट क्लास वी विल सॉल्व सम क्वेश्चन बेस्ड ऑन दिस कंसेप्ट। इस कंसेप्ट के बेस पे हम लोग अगले क्लास में सवाल लगाने वाले हैं। और नेक्स्ट एयरपोर्ट क्लास विल बी ऑन द मंडे। तो कल, तो कल सैटरडे संडे आपकी क्वेश्चन की क्लास है, तो कल से हम लोग क्वेश्चन, इस समय क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे होंगे हाईवे इंजीनियरिंग के, ठीक है, यूट्यूब पर। और कल आपकी स्पेशल क्लासेस भी है जहां पर आरसीसी, ट्रांसपोर्ट और सर्वे के क्वेश्चन में रिवाइज करने वाले, टेस्ट फॉर्मेट में डिस्कस करने वाले। तो उस क्लास का लिंक आपको चैट बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया मैंने। चैट बॉक्स में लिंक विजिबल है कि नहीं कंफर्म करो, लिंक इज विजिबल इन द चैट बॉक्स, यस और नो?
विजुअल है लिंक बेटा सभी को, तो कल की वो स्पेशल क्लास का पहली क्लास का लिंक है। तो कल DFCCIL के लिए, DFCCIL के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन है, आप सभी उस सेशन को, उस फ्री क्लास को अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। जस्ट क्लिक ऑन दैट लिंक, यू विल एबल टू अटेंड द क्लास। सो दिस वाज ऑल अबाउट फॉर द टुडेज डिस्कशन, ये आज की हमारी क्लास का डिस्कशन था। तो जिन भी लोगों ने अब तक ये टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, दैट इज अनअकैडमी गेट एंड ACCE, आप सभी इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं बाय विजिटिंग दिस लिंक। और आपके रेलवे के नोट्स मैंने यहां पर प्रोवाइड कर दिए, आई हैव शेयर्ड ऑल द रेलवे इंजीनियरिंग नोट्स ऑन दिस टेलीग्राम ग्रुप, तो यू ऑल कैन डाउनलोड द रेलवे इंजीनियरिंग नोट्स जस्ट बाय ज्वाइनिंग दिस टेलीग्राम ग्रुप। और यहां पर आपको सभी मेरी फ्री क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे, यू विल गेट ऑल माई फ्री क्लास लिंक ऑन दिस टेलीग्राम ग्रुप। दीज आर द फेसबुक पेजेस, ऑल ऑफ यू कैन ज्वाइन दीज पेजेस टू गेट कनेक्टेड विद अस। और इफ यू वॉन्ट टू ज्वाइन द प्लस बैचेस, अगर आप प्लस के साथ अपनी गेट और ESCE की प्रिपरेशन को स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो यू कैन कंप्लीट योर सब्सक्रिप्शन प्रोसेस बाय फॉलोइंग दीज स्टेप्स। जस्ट विजिट द अनअकैडमी ऐप और वेबसाइट, सेलेक्ट द गोल द एग्जाम यू वॉन्ट टू प्रिपेयर फॉर एज गेट एंड ESCE, सेलेक्ट द टाइप ऑफ सब्सक्रिप्शन यू वॉन्ट टू टेक, यू कैन गो फॉर द प्लस और यू कैन गो फॉर द आइकोनिक, सेलेक्ट द ड्यूरेशन। तो प्लस के केस में आप जा सकते हैं 12 मंथ, 18 मंथ और 24 मंथ। हेयर यू ऑल कैन यूज माई कोड, आप इस कोड को यूज कर सकते हैं, जस्ट बाई यूजिंग दिस कोड यू विल गेट 10% ऑफ ऑन योर सब्सक्रिप्शन कॉस्ट एंड यू कैन स्टार्ट योर प्रिपरेशन अंडर माई गाइडेंस फॉर योर गेट एंड ESCE एग्जाम। सेम प्रोसेस यू कैन फॉलो इन द केस ऑफ आइकोनिक, आइकोनिक के लिए भी आप सेम प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं, यू कैन गो फॉर द 12 मंथ और 24 मंथ इन द केस ऑफ आइकोनिक, द लॉन्ग टर्म सब्सक्रिप्शन इज गोइंग टू बी इकोनॉमिकल फॉर यू। तो आप सभी इस कोड को यूज कर सकते हैं वाइल कंप्लीटिंग योर सब्सक्रिप्शन प्रोसेस टू गेट कनेक्टेड विद मी और टू गेट 10% ऑफ ऑन योर सब्सक्रिप्शन कॉस्ट। तो मेक श्योर वेन एवर यू आर गोइंग टू कंप्लीट योर सब्सक्रिप्शन प्रोसेस विद अनअकैडमी यू आर यूजिंग दिस कोड टू अवेल द डिस्काउंट ऑफर। दीज आर द बेस्ट चैनल्स फ्रॉम वेयर यू कैन स्टार्ट योर लर्निंग। तो ये सभी यूट्यूब के चैनल है जहां से आप अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। You can also recommend these channel to your other branch friends so that they can also start preparing for the various exam. So this was all about for the today's class. Tomorrow we will meet at 12:30 p.m. और 12:30 p.m. पे RCCE की टेस्ट होने वाला है। RCCE question discussion will be there for your DFCCIL exam. For your DFCCIL exam, the class link is provided in the chat box. उस link के पे क्लिक करके आप सभी उन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। तो लाइक द सेशन, शेयर द सेशन, सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू एवरीवन, कीप लर्निंग।